अल्लाह के बनाए 3 ऐसे परिंदे जिनकी आवाज सुनकर आप हैरान हो जाएंगे और लास्ट वाले की आवाज सुनकर तो आपको लगेगा कि जैसे कोई बच्चा रो रहा है। नंबर 1 पीहा। इस परिंदे की आवाज सुनकर आपको लगेगा जैसे कोई एम्बुलेंस आ गई हो। नंबर 2 व्हाइट बेलबर्ड। इसकी आवाज सुनकर आपको लगेगा कि जैसे कोई हॉर्न बजा रहा हो। नंबर 3 ब्लैक कॉलर्ड स्टार्लिंग। इस परिंदे की आवाज सुनकर आपको लगेगा कि कोई बच्चा रो रहा हो। बेशक अल्लाह बेहतरीन बनाने वाला है।